दोस्तों अभी हम आपको इस टाइमर को इस मोटर के साथ कनेक्ट करके दिखाते हैं कि किस तरह प्रैक्टिकली वर्क करता है। तो इस टाइमर की जितनी भी वायर्स हैं हम उसको उनके पॉइंट्स को साफ कर लेते हैं। और दोस्तों अभी हम आपको वॉशिंग मशीन का पैनल बॉक्स खोल के टाइमर के कनेक्शन करके दिखाएंगे ताकि आप लोगों को मजीद मालूमात मिल सके। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। मैं हूं मोहम्मद साकिब और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल LR इंजीनियरिंग। दोस्तों आज की वीडियो में हम आपको दिखाएंगे कि आपका वॉशिंग मशीन में टाइमर कैसे काम करता है, और अगर आपकी वॉशिंग मशीन में टाइमर ख़राब हो जाए तो आपको कैसे पता लगेगा कि आपकी वॉशिंग मशीन में टाइमर ही ख़राब हो चुका है, और इस टाइमर की वायरिंग कैसे की जाए। तो ये हम आपको वॉशिंग मशीन से बाहर भी हम आपको मोटर और टाइमर, बजर, सेलेक्टर स्विच, कैपेसिटर और इंडिकेटर की वायरिंग करके दिखाएंगे। और इसके अलावा वॉशिंग मशीन के अंदर भी इसको फिट करके आपको दिखाएंगे कि वॉशिंग मशीन के अंदर ये टाइमर और सेलेक्टर स्विच किस तरह परफॉर्म करता है और इसकी वायरिंग वॉशिंग मशीन में कम्प्लीटली कैसे की जाती है। दोस्तों वीडियो को आपने एंड तक देखना है ताकि आपको मुकम्मल मालूमात हासिल हो सके। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें ताकि नेक्स्ट आने वाली कोई भी वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। और इस टाइमर पे बात करने से पहले मैं आपको ये बता दूं भी 220 पर चलने वाली जो इलेक्ट्रिक मोटर होती है उसकी 3 वायर्स होती हैं, जिनमें 2 वायर्स जो होती हैं वो तकरीबन एक ही कलर की होती हैं, और जो कॉमन होती है वो अलग कलर की होती है। इस मोटर को चलाने के लिए फेज़ या न्यूट्रल वो हम इस मोटर के कॉमन पे लगा देते हैं, और इस टाइमर की मदद से सिर्फ आपका फेज़ या न्यूट्रल एक ही जो सप्लाई है या फेज़ या न्यूट्रल वही इस टाइमर की मदद से हम कंट्रोल करते हैं, जो कि यहाँ पर इस कैपेसिटर पे लगती है इस तरह। मतलब एक साइड पे हमने इसको डायरेक्ट फेज दे दिया है और दूसरे साइड पे हम इसको न्यूट्रल देंगे, तो वो न्यूट्रल जो है वो हमारा टाइमर को पहले जाएगा और टाइमर से होते हुए वापस इस रनिंग कैपेसिटर के ऊपर लगेगा। अगर वो वन वे पे चल रहा है तो वन साइड पे मोटर काम करेगी, और अगर आपने अपने सेलेक्टेड स्विच को टू वे पे रखा हुआ है तो ये टू वे साइड पे काम करेगी। मतलब एक साइड पे भी इसकी मोटर रोटेट होगी और फिर कुछ टाइम के लिए स्टे करके दूसरी तरफ इसकी मोटर रोटेट होना शुरू हो जाएगी। अभी वो मोटर किस तरह दूसरे साइड पे एक साइड पे और दूसरे साइड पे रोटेट होती है उसके लिए हमें इस टाइमर की ज़रूरत होती है। दोस्तों साथ में आपको टाइमर के साथ लगी हुई ये जो 6 वायर्स हैं इसके बारे में भी डिटेल के साथ बता दूं, क्योंकि पाकिस्तान में जितने भी वॉशिंग मशीन के टाइमर्स हैं ये 6 वायर्स वाले, तो उनकी ये वायर्स सेम ही होती हैं। तो इसमें जो अगर आप टाइमर को पकड़ेंगे और इसकी वायर्स को अपनी तरफ रखेंगे तो जो सबसे लेफ़्ट साइड वाली वायर है येलो कलर की, ये नंबर 1 पे है लेफ़्ट साइड पे। ये येलो वायर आपकी मोटर की जो कैपेसिटर का पॉइंट होता है उसके ऊपर आपने लगा देना है। नेक्स्ट में दूसरे नंबर पर ये रेड वायर है। ये रेड वायर आपने अपनी मशीन का जो टू वे स्विच है, और जिस साइड पे आप देखेंगे आपने पैनल बॉक्स में जिस साइड पे टू वे लिखा हुआ है उस तरफ आपने अपने सेलेक्टर स्विच के टू वे के पॉइंट के ऊपर आपने इसको लगा देना है, क्योंकि इसी की मदद से आपकी मशीन एक साइड और दूसरे साइड पर चलती है। थर्ड नंबर पर और हमारे पास ऑरेंज कलर की ये वायर है। ये वायर आपकी जो वॉशिंग मशीन की जो मोटर है उसकी कैपेसिटर की जो दूसरा पॉइंट होता है उसके ऊपर लगेगी, और उसके ऊपर लगकर आपके सेलेक्टर स्विच के वन वे जहाँ पे लिखा हुआ है उस पॉइंट के ऊपर ये लगेगी। फोर्थ नंबर पर हमारे पास आ जाती है ये ग्रे कलर की वायर है, और ये ग्रे कलर की वायर जो है आपके सेलेक्टर स्विच के कॉमन के ऊपर लगेगी। आपका जो सेलेक्टर स्विच का कॉमन है वो आपको कैसे पता लगेगा कि आपका सेलेक्टर स्विच का जो कॉमन है वो कौन सा है। तो ये आपका सेलेक्टर स्विच है, इसका जो कट पॉइंट है ये आप देख सकते हैं, ये कटा हुआ पॉइंट है। ये तीनों पॉइंट आपके कुछ करीब करीब हैं और ये एक पॉइंट थोड़ा सा अलग है और साथ में कटा हुआ है। तो कटे हुए पॉइंट के ऊपर जो पॉइंट है ये आपका कॉमन पॉइंट है। तो अ, ये जो आपका फोर्थ नंबर पे जो ग्रे पॉइंट है ये आपको आपके सेलेक्टर स्विच के कॉमन के ऊपर लगाना है। 5 नंबर पे जो ये पॉइंट है ब्लैक कलर की वायर है। जिस तरह कि मैंने आपको बताया कि आपकी मोटर को फेज़ और न्यूट्रल की ज़रूरत होती है, तो सपोज़ अगर आपने अपनी मोटर के कॉमन पे फेज़ लगा दिया है तो उसका जो न्यूट्रल होगा
वो आप अपने सेलेक्टर स्विच के 5 नंबर पॉइंट पर लगाएंगे जो कि ब्लैक वायर में आता है। और 6 नंबर पे आपके पास जो वायर रह जाती है ये आपकी बज़र के ऊपर लगती है, ये ब्लू कलर की वायर आती है। और ये सबसे एंड में जो आपकी वायर है ब्लू कलर की, ये वायर आपने अपने बज़र पर लगा देनी। आपने जितना भी आपने टाइमर को ऑन किया है, आप देख सकते हैं। तो टाइमर को ऑन करने के बाद आपका जो ये न्यूट्रल पॉइंट है, जो कि इस टाइमर का कॉमन है, ये पॉइंट आपके लेफ्ट साइड वाला जो पॉइंट है उसके साथ टच हो गया है, लेफ्ट साइड वाले स्ट्रिप के साथ कनेक्ट हो गया है जो कि जा रही है आपकी सेलेक्टर स्विच की तरफ, ठीक है। और ये जो आपका ब्लू पॉइंट है ये बिल्कुल किसी वायर के साथ अभी टच नहीं है, ठीक है, बिल्कुल भी किसी वायर के साथ टच नहीं है, ये एक ओपन है इस वक्त। तो सपोज़ आपका जो करंट है न्यूट्रल का ये आपके सेलेक्टर स्विच के लिए चला गया है। अभी वहाँ पर आपने क्या किया हुआ है कि टू वे स्विच को आपने टू वे की तरफ किया हुआ है। तो टू वे स्विच का जो आपने जो न्यूट्रल टू वे स्विच को पहुँचाया था, टू वे स्विच से आपका न्यूट्रल निकल कर ये इस रेड वायर के ज़रिए आपके इन तीनों स्ट्रिप के सेंटर वाले पॉइंट पे न्यूट्रल पहुँचा। तो अभी आप देख सकते हैं कि ये लेफ्ट साइड वाली स्ट्रिप यानी कि येलो वायर के साथ टच है, तो आपकी मोटर सपोज़ लेफ्ट साइड की तरफ रोटेट हो रही है। अभी कुछ टाइम के बाद आप देखेंगे कि आपका न्यूट्रल ये सेंटर में रुक गया है, यानी कि आपकी मोटर इस वक़्त बिल्कुल रुक गई है। अच्छा, उसके बाद अभी आप देख सकते हैं कि ये राइट साइड यानी कि ऑरेंज वाली जो वायर है, जो कि आपकी मोटर के कैपेसिटर के दूसरे पॉइंट पे लगी है, उसके साथ आपका न्यूट्रल टच हो गया। तो अभी आपकी मशीन दूसरे रुख पे चलना शुरू हो गई है। अभी कुछ टाइम के बाद आप देखेंगे कि ये फिर से अ, ऑफ हो गया है, मतलब आपका न्यूट्रल किसी भी पॉइंट के साथ टच नहीं है। इसी तरह आपकी मशीन हरकत करती है। दोस्तों, जब आपका टाइमर बिल्कुल एंड पे होता है, बंद होने लगता है, तो आपका जो ये न्यूट्रल पॉइंट है ये टच हो जाता है आपके इस लास्ट वाले ब्लू पॉइंट के साथ। और ये ब्लू पॉइंट आपकी बज़र को, घंटी को लगा होता है। तो जैसे ही इसकी बज़र बजने लगती है तो आपको आइडिया हो जाता है कि इसका टाइमर ख़त्म हो गया है, कपड़े साफ़ हो गए हैं या फिर आपने मज़ीद इसको दोबारा से ऑन करना है, आपको आइडिया हो जाता है। तो आपका जब टाइमर ख़राब होता है तो उसमें एक ख़राबी ये आती है कि आपकी जो, अगर आप टू वे पे चलाते हैं, नॉर्मली लोग टू वे पे चलाते हैं कि उसके साथ आपके कपड़ों की सफाई अच्छी होती है। तो अक्सर ये होता है कि आपकी जो ये लेफ़्ट और राइट की जो स्ट्रिप हैं, इनमें से एक स्ट्रिप के ऊपर ब्लैक कार्बन आ जाता है, जिसकी वजह से आपका जो ये कॉमन पॉइंट है, वो अगर एक साइड पे चलता है, आपकी मोटर अगर एक साइड पे स्ट्रिप कनेक्ट होती है, तो एक साइड पे तो चलती है, लेकिन दूसरे साइड पे जब आपका जो सेंटर वाला पॉइंट है, कॉमन पॉइंट है न्यूट्रल का, जब दूसरी साइड की स्ट्रिप के साथ लगता है, तो बहुत टाइम तक वो वहाँ पे स्टे करती है आपकी मोटर। और फिर उस स्टे के बाद कुछ टाइम के बाद दोबारा से फिर उसी साइड पे चलना शुरू हो जाती है। या लेकिन वो टू वे नहीं करती है, क्योंकि उसकी टू वे साइड वाली जो जो आपकी स्ट्रिप है उसके ऊपर कार्बन होती है, जिसकी वजह से उसका करंट आपके कैपेसिटर, मोटर के कैपेसिटर के दूसरे साइड पे नहीं पहुँच सकता। या फिर आपका जो टाइमर है कुछ इस तरह ख़राब हो जाता है कि आपका जो कॉमन पॉइंट है, ये ब्लैक वायर का, जो कि आपकी 220 में जो आपका न्यूट्रल है, इसको मिलता है, ये पॉइंट ही आपका कार्बन पकड़ लेता है, जिसकी वजह से आपका जो न्यूट्रल है, वो आपकी सेलेक्टर स्विच तक ही नहीं पहुँचता, जिसकी वजह से आपकी मशीन बिल्कुल ही नहीं चलती है। उसका पता आपको इस टाइमर की जो ये स्ट्रिप्स हैं, इससे भी अंदाज़ा हो सकता है कि जो कि अंदर से इसका जो ये ग्लास है, ये भी ब्लैक हो जाता है और आपके पॉइंट्स भी कार्बन पकड़ लेते हैं। तो अभी हम आपको प्रैक्टिकल करके दिखाते हैं कि ये टाइमर ओपन मोटर के साथ कैसे काम करता है। दोस्तों, अभी हम आपको इस टाइमर को इस मोटर के साथ कनेक्ट करके दिखाते हैं कि किस तरह प्रैक्टिकली वर्क करता है। तो इस टाइमर की जितनी भी वायर्स हैं हम उसको, उनके पॉइंट्स को साफ़ कर लेते हैं। अभी हम आपको प्रैक्टिकल करके दिखाते हैं कि ये टाइमर इस मोटर के साथ किस तरह वर्क करता है। तो सबसे पहले आपने अपनी मोटर के साथ कैपेसिटर लगा देना है। जिस तरह मैंने आपको बताया कि कोई भी मोटर हो, उसमें जो एक ही कलर की 2 वायर्स होंगी, ये आपकी मोटर की कैपेसिटर की वायर्स होंगी, और जो एक अलग कलर की वायर होगी, ये आपकी कॉमन होगी, उसको आप अपना फेज़ या न्यूट्रल कोई भी दे सकते हैं। तो सबसे पहले हम इसके साथ अपने इस कैपेसिटर पॉइंट को लगा देते हैं। ये मैं आरज़ी कनेक्शन कर रहा हूँ, इसलिए वो अच्छी तरह टाइट करने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन आप लोगों ने अपनी, जब भी आपने वायरिंग करनी है, उसको क्रॉस जॉइंट लगाएँ, और क्रॉस जॉइंट लगा के आपने अच्छी सी उसके ऊपर टेपिंग भी करनी है ताकि करंट से बचा जा सके। दोस्तों, ये अभी हमारा कैपेसिटर लग गया है, तो ये हमारा कॉमन हो गया है। और अभी मैं आपको
टाइमर के साथ लगा के दिखाता हूँ। तो ये हमारा टाइमर है, टाइमर को आपने इस तरह उल्टा रख देना है और इसकी वायर्स को आपने अपनी तरफ रखना है। अभी जो लेफ़्ट साइड पे जैसे मैंने आपको बताया कि सबसे पहले जो लेफ़्ट साइड पे फर्स्ट येलो की वायर है, ये आपकी कैपेसिटर की वायर है, इसको आपने कैपेसिटर पे लगाना है। तो ये आपको क्रॉस जॉइंट भी बता दूँ कि जिस तरह आप देख सकते हैं इसके ऊपर इस तरह रख के किसी एक वायर को आपने नीचे तरफ से घुमा के वापस ये ये आपका हो गया क्रॉस जॉइंट। ये अभी जितना भी इसको खींचें तो ये खुलेगा नहीं, ठीक है। तो ये आपका कैपेसिटर हो गया है पहला पॉइंट। दोस्तों आपके टाइमर की जो सेकंड नंबर की वायर है, ये रेड वायर, मैंने आपको बताया कि ये आपके सिलेक्टर स्विच के 2A पे लगेगी। आपको कैसे पता लगेगा कि ये आपका 2A का पॉइंट इसमें कौन सा है? तो ये जो आपके सिलेक्टर स्विच के 3 पॉइंट हैं, इसमें आपने जो ये सेंटर वाला पॉइंट है इसको आपने इस तरह फोल्ड कर लेना है और आपका जो वॉशिंग मशीन का पैनल बॉक्स है उसके जिस साइड पे भी आपका 2A लिखा हुआ आ रहा है तो आपने उस साइड पे इस 2A वायर को लगा देना है। तो सपोज़ अगर हमारा लेफ़्ट साइड पे आ रहा है 2A स्विच लिखा हुआ आ रहा है, तो हमने इसके ऊपर इस तरह इसके अंदर से इस कॉपर के पॉइंट के अंदर से तार को घुमा के और इस तरह आपस में अच्छी तरह घुमा लेना है ताकि इसमें लचक ना हो। तो ये आपकी 2 वायर्स हो गई। दोस्तों आपके टाइमर का जो थर्ड पॉइंट है जो कि ऑरेंज कलर का है, ये आपने लगा देना है अपनी मोटर के कैपेसिटर का जो दूसरा साइड है उस पर इस तरह आप लगा देना है। अभी जो थर्ड नंबर का ऑरेंज पॉइंट जो आपने कैपेसिटर पे लगाया, ये असल में हमारा वन वे का पॉइंट हम इसको बनाते हैं। तो इसी पॉइंट से एक वायर आपने इस कैपेसिटर के ऊपर लगा देनी है। ये आप देख सकते हैं थर्ड नंबर का पॉइंट आपके कैपेसिटर पे लग गया और कैपेसिटर से एक वायर निकली है जो कि इस सेलेक्टर स्विच के बैक साइड का जो इसका कवर है उसमें से गुजर कर आपके पैनल बॉक्स के हिसाब से, अगर ये आपका 2A लिखा हुआ है तो दूसरी साइड पे 1 वे लिखा होगा, तो आपने इस वायर को जो कि कैपेसिटर के ऊपर से लग के आ रही है इसको आपने अपने 1 वे पे लगा देना है। अभी आपके टाइमर का जो फोर्थ नंबर है जो कि ग्रे कलर का अक्सर होता है, ये ग्रे कलर आपका सेलेक्टर स्विच का जो कॉमन पॉइंट है उस पे लगेगा। ये आपका न्यूट्रल पॉइंट होता है और ये न्यूट्रल आपके सेलेक्टर स्विच तक पहुंचता है। इसको भी आपने इस सेलेक्टर स्विच का जो बैक साइड पे जो इसका कवर है उसमें से इस तरह गुजार कर सेलेक्टर स्विच के कॉमन पे लगाना है। जिस तरह कि मैंने आपको बताया कि आपका सेलेक्टर स्विच का जो ये कटा हुआ साइड है, इसके जो कोने पे जो पॉइंट लगा होता है जो कि बाकी तीनों पॉइंट से थोड़ा अलग होता है, ये आपका सेलेक्टर स्विच का कॉमन पॉइंट है। ये आपने इसके ऊपर लगा देना है। इसको भी आपने अच्छी तरह घुमा के टाइट कर लेना है और इस होल को इसके ऊपर इस तरह आप जब वायरिंग कंप्लीट होने के बाद इस तरह पैक कर लेंगे। अभी हमारे टाइमर का पॉइंट नंबर 5 जो कि ब्लैक पॉइंट है, ये हमारा न्यूट्रल है। इसको हम न्यूट्रल देंगे और ये जो हमारा टाइमर का लास्ट में जो हमारा पॉइंट रह गया है ये हमारे बजर का है। तो हमारे टाइमर का जो 5 नंबर का पॉइंट है जो कि हमारे टाइमर का न्यूट्रल है, कॉमन न्यूट्रल है, इसके साथ हम ये जो हमारी 220 की लीड है जो कि हमारे फेज़ और न्यूट्रल इसके ज़रिए मिलता है इस मोटर को, तो इसमें कोई एक वायर हम अपने टाइमर के कॉमन यानी कि पॉइंट नंबर 5 जो कि ब्लैक वायर का है उसके साथ इस तरह कनेक्ट कर लेंगे और हमारा जो इंडिकेटर होता है उसकी भी एक वायर, कोई भी एक वायर हम इस लीड के साथ कनेक्ट कर देंगे। ठीक है दोस्तों, और ये हमारे 5 नंबर की वायर का कनेक्शन भी कंप्लीट हुआ। अभी हमारी टाइमर का जो पॉइंट नंबर 6 है, ये जो लेफ़्ट साइड से हम स्टार्ट हुए थे और राइट साइड पे जो आखिरी वायर है ब्लू कलर की हमेशा होती है, तो इस वायर का जो पॉइंट है ये हम अपने बज़र के किसी भी एक पॉइंट के साथ इस तरह लगा लेंगे। दोस्तों ये हमारे टाइमर के कनेक्शन कंप्लीट हो गए हैं। अभी हम अपनी मशीन को चलाते हैं तो उसको पॉजिटिव की ज़रूरत होती है।
तो हमारी जो 220 की जो लीड है आप देख सकते हैं, उसका एक पॉइंट सिर्फ हमारे टाइमर के कॉमन और हमारे इंडिकेटर के एक पॉइंट के साथ लगा है। अभी हमारा जो 220 लीड का जो हमारा दूसरा पॉइंट है, ये हम अपनी इस मोटर का जो कॉमन पॉइंट है, ये दो कैपेसिटर के हैं और ये अलग सा कॉमन पॉइंट है जो कि रेड वायर में भी या ब्लैक वायर में भी आ सकता है। इसके साथ हम अपना 220 का सपोज ये हम फेज लगा देते हैं यहाँ पर। तो हमारा जो न्यूट्रल है वो इस टाइमर के ज़रिए हमारी इस मशीन को मिल रहा है और हमारा जो फेज़ है सपोज़ वो हमारे डायरेक्ट लीड के ज़रिए जो बाहर से डायरेक्ट आ रहा है पॉइंट 220 की लीड का, उसके ज़रिए से मोटर को मिल गया है। अच्छा, अभी इस डायरेक्ट पॉइंट के साथ एक वायर कनेक्ट करेंगे जो कि आपकी मशीन में भी इसी तरह होता है। अक्सर ये रेड कलर की वायर ऊपर टाइमर तक जाती है। ये हमारा एक पॉइंट हमने ले लिया है अपनी मोटर का जो कॉमन पॉइंट है उससे। अभी इसको हम लगा देंगे अपनी इंडिकेटर का एक पॉइंट तो हमने लगाया था अपनी टाइमर के कॉमन के साथ न्यूट्रल, और जो इस इंडिकेटर का दूसरी वायर है जो इस इंडिकेटर की, उसको हम अपने मोटर का जो पॉइंट है उसके साथ एक वायर कनेक्ट करके हम लगा देंगे और इसी के साथ ही हम अपने बजर का जो एक पॉइंट है उसको भी कनेक्ट कर लेंगे। ये हमारा बजर के साथ भी हमारा फेस पहुंच गया। ठीक है दोस्तों, अभी हमारी जो मोटर, कैपेसिटर और टाइमर के ज़रिए जो कनेक्शंस हैं, ये इसकी वायरिंग कंप्लीट हो चुकी है। दोस्तों, अभी इस मशीन को हम आपको ऑन करके दिखाते हैं कि हमारी जो वायरिंग है वो किस तरह काम करती है, हमारा टाइमर किस तरह काम करता है। तो ऑन करने से पहले हमारे जो ये कनेक्शंस हैं इसके ऊपर हम टेप कर देते हैं ताकि कोई भी नुकसान ना हो। अभी हम लीड को लगाते हैं दोस्तों। हमने पॉकेट में अपनी 220 की लीड को लगाकर ऑन कर दिया। आप देख सकते हैं हमारे इंडिकेटर में करंट आ गया है, लेकिन हमारी मशीन की मोटर है ये नहीं चल रही है। अभी इसके लिए हमने सबसे पहले अपने सेलेक्टर स्विच को वन वे पे कर दिया है, टाइमर को हमने ऑन कर दिया है। ये आप देख सकते हैं कि हमारा करंट इस मोटर को मिल गया है और ये मोटर चलने लगी है और हमारी जो लेफ़्ट साइड की स्ट्रिप्स हैं वो ऑन ऑफ हो रही हैं, लेकिन हमारी मोटर सिर्फ एक ही साइड पे चल रही है क्योंकि हमने इसको वन वे पे रखा है। अभी हम इसको टू वे पे रखते हैं। ये हमारा सेलेक्टर स्विच ऑफ हो गया और ये टू वे पे हो गया। अभी आप देख रहे हैं हमारी मोटर टू वे पे चल रही है और ये इस वक्त क्लॉकवाइज चल रही है और हमारा जो टाइमर है अभी इसका टू वे स्विच का जो स्ट्रिप है ये ऑफ हो गई है। अभी हमारी मोटर एंटी क्लॉकवाइज चलने लगी है, आप देख सकते हैं। तो इस तरह हमारा टाइमर काम करता है और वन वे से साइड पे और फिर टू वे साइड पे। ये हमारी टाइमर की परफॉर्मेंस इस तरह होती है, ये आप देख सकते हैं। ये दोबारा आप देख सकते हैं दोस्तों, हमारी जो मोटर है उसने थोड़ी स्टे की और फिर क्लॉकवाइज चलने लगी। इसी तरह दोस्तों जब हमारा टाइमर बिल्कुल इसका जो टाइमर है जो बिल्कुल एंड पे पहुंचता है, तो एंड पे पहुंचने के बाद इस तरह दोस्तों आपने सुना होगा, बिल्कुल जब हमारा टाइमर एंड पे गया है तो इसने अपना बजर जो है वो बजना शुरू हो गया, जिससे ये आपको मालूम हो जाएगा कि आपकी वॉशिंग मशीन ने कपड़े धो लिए हैं या फिर आपको दोबारा से अपने टाइमर को ऑन करना है। और दोस्तों अभी हम आपको वॉशिंग मशीन का पैनल बॉक्स खोल के टाइमर के कनेक्शन करके दिखाएंगे ताकि आप लोगों को मज़ीद मालूमात मिल सके। तो टाइमर आपने फिट कर देना है, बजर भी लगा हुआ है, आप देख सकते हैं दो वायर्स हैं, ये हमारा इंडिकेटर है और ये साथ में हमारा सेलेक्टर स्विच है। ठीक है दोस्तों, नीचे से मोटर की तरफ से चार वायर आ रही हैं, हमेशा चार ही वायर्स होती हैं और इनके चार कलर होते हैं।
हमारी जो मोटर है उसके साथ नीचे ही कैपेसिटर लग चुका है, और बाज़ जो मशीनें होती हैं उसकी पैनल के अंदर इधर कैपेसिटर लगा होता है। तो जो हमारी जो 220 की लीड है उसमें से एक वायर हमारी मोटर को डायरेक्ट लग चुकी है, और जो दूसरी वायर है इसकी लीड की, वो हमारे पास ये ब्लैक कलर की है। ये हमारी 220 की न्यूट्रल है, और जो हमारी मोटर की नीचे 2 कैपेसिटर को 2 वायर्स लग गई हैं मोटर की, उन्हीं कैपेसिटर के 2 पॉइंट से हमारी ये 2 कलर, जो एक ग्रीन है और एक ग्रे है, ये दोनों कैपेसिटर से ऊपर पॉइंट आ गए हैं। ये जो हमारा 4th नंबर पे हमारा जो कलर है, ये हमारे जो मोटर का कॉमन था उससे हमारी एक वायर ऊपर आ गई, यानी कि ये हमारा कॉमन न्यूट्रल हो गया है। और ये जो रेड वायर होती है हमारी, ये हमारा जो फेज़ होता है जो कि मोटर के कॉमन को लगता है उससे ऊपर की तरफ आ गई हैं। और ये 2 कैपेसिटर हैं जो कि मोटर की 2 वायरें कैपेसिटर पे लग गई हैं और फिर कैपेसिटर से ऊपर आ गई हैं, जो कि ग्रीन और ग्रे कलर की हैं। दोस्तों, सबसे पहले हमने अपनी टाइमर का, जिस तरह मैंने आपको बताया कि वायर्स को अपनी तरफ रख के लेफ्ट साइड से आपने स्टार्ट करना है। तो ये येलो कलर जो वायर है ये हमारे कैपेसिटर की है। तो इन 2 कैपेसिटर की वायर्स में से किसी भी एक कलर की वायर के साथ आप लगा सकते हैं। ये हमारा एक कैपेसिटर हो गया। दूसरी जो हमारी वायर है, ये हमारी है सेलेक्टर स्विच के 2 वे की। तो आप देख सकते हैं जिस तरह के हमारे दोस्तों, हमारी मशीन का जो पैनल बॉक्स है उसमें 2 वे हमारा, आप देख सकते हैं कि सामने खड़े हुए हैं। तो आप राइट साइड पे हमारा 2 वे है, ये हमारा 2 वे हो गया। तो हमारा जो सेलेक्टर स्विच का 2 वे का पॉइंट बनता है वो ये पॉइंट बनता है। इन 3 पॉइंट्स में जो हमारा राइट साइड पे हमारा जो पॉइंट है, इसके पैनल बॉक्स पे 2 वे लिखा हुआ है वो ये है। दरमियान में जो पॉइंट है ये ऑफ का है, इसको हम इस तरह फोल्ड कर देंगे। और जो इसका राइट साइड पे ये हमारा 1 वे है। और जो हमारा सेलेक्टर स्विच का जो ये पॉइंट कटा हुआ है, ये हमारा, जैसे मैंने आपको बताया, ये कॉमन पॉइंट है। ठीक है दोस्तों, तो अभी हम अ, अपने टाइमर का जो सेकंड पॉइंट है रेड कलर का, जो कि हमारे सेलेक्टर स्विच के 2 वे पे लगता है, इसको हम सबसे पहले इस तरह नाप के अपने सेलेक्टर स्विच का जो बंद होने वाला कवर है उसमें से तार गुजार के इसको लगा लेंगे। ये हमारे 2 वे पे लग गया है। थर्ड नंबर पे हमारी जो वायर है ये ऑरेंज कलर की है, और ये हमारे ये जो नीचे से कैपेसिटर की जो दूसरी वायर है ग्रीन कलर की, हम इसके साथ लगा लेंगे। आप देख सकते हैं कि थर्ड वायर जो है, ये आप देख सकते हैं थर्ड वायर जो है ये हमारे कैपेसिटर पे लग गई है, जो कि दूसरा पॉइंट है हमारी मोटर का। और कैपेसिटर पे लग के ये हमारी सिलेक्टर स्विच के 1 वे पे लग जाएगा। ये आप देख सकते हैं सिलेक्टर स्विच का जो राइट साइड का पॉइंट है, और इस साइड पे लिखा होता है, ये 1 वे लिखा हुआ है। तो इस 1 वे वाली साइड पे हमने अपने टाइमर की जो थर्ड वायर है, जो कि कैपेसिटर के वायर पे, मोटर के कैपेसिटर की वायर पे लग के, और उधर से एक वायर की मदद से हमारे सिलेक्टर स्विच के 1 वे पे लग गई है। उसके बाद ये हमारा 4th नंबर पे हमारी जो वायर है टाइमर की, ये हमारे सेलेक्टर स्विच का कॉमन है। इसको भी हम थर्ड वायर को भी हम अपने सेलेक्टर स्विच के ये जो कवर है इससे गुजार के, और अपने सेलेक्टर स्विच का जो ये कटे हुए पॉइंट के बिल्कुल कोने पे जो अलग से एक पॉइंट है कॉमन का, इसके ऊपर हम अपने टाइमर की 4th नंबर वाली वायर लगा लेंगे, जो कि हमारे सेलेक्टर स्विच के कॉमन पे लग गई है। 4 वायरें हो गई हैं। अभी 5वें नंबर पे हमारे पास ये ब्लैक वायर है। दोस्तों, आप देख सकते हैं नीचे से जो 4 वायर आती हैं उनमें 2 कैपेसिटर की तो लग चुकी हैं, और ये जो ब्लैक वायर नीचे से आती है ये हमारी वो ये हमारी न्यूट्रल है, जो कि 220 की लीड से डायरेक्ट ऊपर की तरफ आ रही है। इसको हम अपने टाइमर की वायर नंबर 5, लेफ्ट से हम स्टार्ट हुए हैं तो वायर नंबर 5 के साथ लग गई है, और इसी वायर के साथ हमने अपने इंडिकेटर की 2 वायर्स में से कोई भी एक वायर हमने इस 5वीं
पॉइंट के साथ भी लगा देनी है। आप देख सकते हैं हमारा इंडिकेटर जो है उसकी एक वायर भी इस कॉमन न्यूट्रल के साथ लग गई है और टाइमर भी इस न्यूट्रल के साथ लग चुका है। अभी हमारी टाइमर की रह गई है लास्ट ब्लू कलर की वायर और इस लास्ट वायर को हम अपने बजर के साथ लगा लेंगे इस तरह। ये आप देख सकते हैं अभी बजर का एक लास्ट पॉइंट रह गया है जो कि फोर्थ नंबर की जो रेड कलर की वायर थी जो कि मोटर की कॉमन पॉइंट जिसको फेज मिला था वहां से एक पॉइंट ऊपर आया था रेड कलर का। ये बजर का पॉइंट हम इसके साथ लगा देते हैं इस तरह। दोस्तों आप देख सकते हैं इसको हमने बजर के पॉइंट पे लगा दिया है। तो ये हमारा 1 पे आ गया कैपेसिटर, 2 पे हमारी रेड वायर आ गई है जो कि सिलेक्टर स्विच के 2A पे जहाँ पे 2A लिखा होता है उस पॉइंट पे। थर्ड नंबर पे हमारा सेलेक्टर स्विच का नीचे से आई हुई का तार जो है कैपेसिटर की उसके ऊपर और उस पे लग के उधर ही से हमारे सेलेक्टर स्विच के 1 वे पे लग गई है। फोर्थ नंबर पे हमारी जो ग्रे वायर है टाइमर की ये हमारी लग गई है 2 वे स्विच के कॉमन पे। 5 नंबर पे हमारी ब्लैक वायर है जो कि नीचे से डायरेक्ट जो 220 की लीड से एक ब्लैक कलर की वायर आ रही थी उसके साथ लग गई है और उसी से लग के उसी से कनेक्ट होके आगे हमारे इंडिकेटर के साथ भी लग गई है। 6 नंबर पे हमारी जो वायर है वो बजर के साथ लग गई है। दोस्तों ये हमारे जो फोर्थ नंबर की वायर है जो कि मोटर की कॉमन पे जो फेज लगा था 220 के लीड का उस फेज से हमारी रेड कलर की जो वायर आई है उसके साथ हमारे बजर का जो एक पॉइंट रह गया था वो भी लग जाएगा और साथ में एक इंडिकेटर का भी एक पॉइंट है वो भी इसी वायर के साथ लग जाएगा। ये आप देख सकते हैं जो हमारी फेज की तार है जो कि अक्सर रेड कलर की होती है और ये जो मोटर की कॉमन पॉइंट पे जो वायर जो फेज लगता है वहां से एक तार आती है रेड कलर की जो कि हमारे बजर के साथ भी लग जाती है और हमारे इंडिकेटर के साथ भी लग जाती है। इन दोनों को फेज मिल जाता है और हमारे इंडिकेटर को जो न्यूट्रल है वो डायरेक्ट हमारे नीचे से आए हुए जो तार है उसके साथ लग जाता है और हमारे बजर का जो दूसरा पॉइंट है वो तो टाइमर के साथ छठे पॉइंट के साथ लग जाता है। दोस्तों ये हमारी वॉशिंग मशीन की कंप्लीट वायरिंग हो गई है। अभी इसके ऊपर टेप लगा के हम इस वॉशिंग मशीन को भी आपको चला कर दिखाते हैं। दोस्तों अभी इस वॉशिंग मशीन को इलेक्ट्रिक सप्लाई हमने दे दी है और ये इंडिकेटर ऑन हो गया है। हमने अपने सेलेक्टर स्विच को 2 की तरफ कर लिया है। ये हमारा टाइमर है, ये ऑन हो गया। ये आप देख सकते हैं कि मशीन हमारी चल चुकी है और ये इस वक्त क्लॉकवाइज जो है ना रोटेट हो रही है। जैसे ही हमारा टाइमर थोड़ी देर के लिए स्टे करेगा और फिर दूसरे स्टेप पे जाएगा जो कि हमारे कैपेसिटर के जो कि हमारी मोटर के कैपेसिटर के दूसरे पॉइंट पे लगा है। तो देखें अभी ये एंटी क्लॉकवाइज चलने लगी है। तो ये हमारी मशीन के कनेक्शन इस तरह कंप्लीट हुए हैं। दोस्तों उम्मीद है आप लोगों को हमारी मालूमाती वीडियो पसंद आई होगी। अगर आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें ताकि आपको हमारी इस तरह की मालूमाती वीडियोस मिलती रहें। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।